अल्लाहु अकबर। It was really risky. ये ग्लेशियर है भाई, ग्लेशियर लेक। तो नाज़रीन सुबह उठते ही हमें पता चल गया कि यहाँ पे जो है वो पानी निकला है। ये देखिए ज़रा ऊपर, दिसंबर में लोगों ने यहाँ पे विज़िट किया था। तो यहाँ पे जो है ये देखिए पानी इतने नहीं होते थे, क्योंकि अभी पानी ऊपर से निकला है। ये आवाज़ आप सुन सकते हैं कि हम ज़रा करीब जाएंगे कि क्या अपडेट है वहाँ से। चल गाँव की जो डिपेंडेंट है वो इसके ऊपर है। Last time we visit over here and we have find that there was nothing, it was empty. But now it is the glacial lake, and the glacial lake changed cause of this flood. So maybe we will look, see, it's not any kind of specified that would be permanent over here because of this water is maybe from the glacier and it's draining. The good thing is that this little water is just coming out, so that's fine. Once it just bursts out, that would be very dangerous, like the water will just come on these areas and it will drain this area. But now from morning it is like fine, the water is draining, it's eroding this water, this lane. It's very risky area over here. Yeah. ये है ग्लेशियर भाई, हम खाएंगे इसको। दे हम खाएंगे इसको भाई। ये देखे भाई, ये आप देख सकते हैं हम लोग जो है आज हमारे गांव में ग्लेशियर फटने से काफी एरिया जो है वो Oh my God! And another आप लोगों को दिखाऊं कि ये जो है ग्लेशियर, ये हमें मिला है। अब देखें, यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी है नाज़रीन। ये देखिए, यहाँ पे भी है। ये देखिए, ये हम लोग जो है पुराने ज़माने में ये जो ग्लेशियर है ये लेके जाके हम लोग ये जो है हम लोग यहाँ कंटेंट के साथ लगे हुए थे कि अचानक ऊपर से जो है वो टूट गया फिर से। ये बहुत खतरनाक थे हमारे पास। ये जो है हमारे दोस्त जो है ग्लेशियर चूँकि ऊपर से जो है ये नीचे गिरा है टूट के, तो हमने खा भी लिया। टेस्ट तो है, पुराने ज़माने इसको फ्रीजिंग के लिए यूज़ होते थे। ये देखिए, मैं आपको दिखाता हूँ।
इतने सारे जम गए यहाँ पे कि देखें। ग्लेशियर की जो ये है, ये क्या लग रहा, क्या फीडबैक है आपका? ये हुसैनी ग्लेशियर फटने से हमारे यहाँ काफ़ी एग्रीकल्चर इरिगेशन चैनल्स थे वो सारे ख़राब हो चुके हैं। दूसरा हमारे पाइप थे वो भी काफ़ी डैमेज हो चुके हैं। ये जो ग्लेशियर फटने की वजह से ग्लोबल वार्मिंग की जो इम्पेक्ट है उसकी ये असरात है। इसकी वजह से हमारे काफ़ी जो एरिया है इसको नुकसान पहुँच चुका है। थैंक यू मसूला भाई। ये देखिए पाइप कसके सरते नहीं। डैमेज में सरते। भागो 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 भागो। पत्थर आया हुआ है। It was really risky. Purely oh man, material दिखा दो। पाइप रख देना। पानी की जो भाव है वो बढ़ गया है। हम लोग बिल्कुल नीचे थे, रेस्ट किया। What's wrong with your man? Garbage दिया। It is eroding the lane. Water. एक अंकल जो है यहाँ पे वो बिल्कुल देख रहे हैं। That it would make a ways of water from one place. ये है कि भाई जो है व्लॉगर गिर गया है। ये देखिए यार बच गए। अंदर से पाइप ऊपर से लाते हुए इधर से गुजर गया। ओह अल्लाह
أكبر. Io anche location shooted क्या Ten kasi वो भाई तुझे zoom सा रहे थे दूर से पाइप की जो डैमेज किया था अभी पत्थर और मिट्टी ऊपर से आने के बाद, ये देखे नजरे, ये पाइप था और अब ये जो है मिट्टी और पत्थर वगैरह जो है, ये देखे नजरे पूरे जो है पाइप को डैमेज किया है यहाँ से। Go the park. ये देखें नाज़रीन, ये देखिए ऊपर से जो पत्थर और मिट्टी लेके आ रहे हैं।